गर्मा गर्म गाढ़ा सूप घर में तैयार करेंगे। अब बाज़ार जाने की ज़रूरत नहीं। महंगे तरीन सूप छोड़ दें, घर में बनाएं बहुत ही सस्ते और आसान तरीके से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शैला नौशीन और वेलकम करती हूं अपने चैनल इजी पकवान में। तो ये गाढ़ा गाढ़ा सूप बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैं एक पतीला लूँगी। पतीले को चूल्हे पर चढ़ा देंगे और यहाँ पर ये देखिए मैंने चेस्ट का पीस लिया है, एक ही पीस ले लिया है मैंने बड़े साइज़ में। तो मैंने इसको बॉईल करना है, इसकी यखनी बनानी है। तो यखनी में मैं क्या क्या चीज़ें ऐड करूँगी, एक प्याज साबुत ही ऐड कर दूँगी, साथ में लहसुन ऐड करूँगी और इसके साथ मैं इसमें पानी ऐड कर दूँगी। तकरीबन 1.5 से 2 किलो, 2 किलो के करीब मैं इसमें पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि इसमें पकना भी है और यखनी भी बननी है। और साथ ही में ये देखें 1-1 इंच का मैंने अदरक का पीस लिया है, 2 पीस में ऐड करूँगी। अब इसके बाद इसको मैंने कवर लगाकर तकरीबन रखना है 30 मिनट के लिए। 1 टेबल स्पून नमक ऐड करूँगी। नमक आप लोगों ने कम ही ऐड करना है, बाकी जो नमक ऐड करेंगे वो हम बाद में ऐड करेंगे। इस दौरान हम लोगों ने क्या करना है, नमक ज़रूर ऐड करना है और साथ ही में इसमें पानी का इस्तेमाल। 2 किलो पानी हो गया है, लहसुन हो गया है, अदरक हो गया है, प्याज। चलें जी, अब इसको स्लो फ्लेम पर हमने पकने के लिए छोड़ देना है तकरीबन 30 मिनट के लिए। एक बार दरमियान में हम चेक भी करेंगे कि हमारा जो चिकन है अच्छे से गल चुका है या नहीं। लेकिन देखिए ये बहुत अच्छा सा गल चुका था। और अब मैं क्या करूँगी, इस दौरान यहाँ पर स्टीम जो चूल्हा है उसको ऑफ़ कर दूँगी। ऑफ़ करने के बाद यहाँ पर ये जो सारा चिकन है उसको निकाल लूँगी। ये देखिए माशाल्लाह कलर इसका बहुत अच्छा आ गया और बहुत अच्छा सा ये सॉफ्ट हो गया है। अगर तो आप लोगों के पास इतना बड़ा पीस नहीं है, आप छोटे छोटे पीस भी ले सकते हैं। आपने क्या करना है, उसका रेशा रेशा ही करना है। तो प्याज को भी निकाल लूँगी, लहसुन को भी निकाल लूँगी। इसी स्टेज पर अगर आप लोगों को मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें, मेरी वीडियो को लाइक कर लें। वीडियो अच्छी लगे तो अपने प्यारे प्यारे दोस्तों में शेयर भी कर लें और मुझे अच्छे अच्छे कमेंट्स भी दें। जब आप लोग कमेंट देते हैं तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है। यहाँ पर ये देखें, ये जितना बड़ा ये चिकन का जो पीस था, हमने 2 कांटे लेने हैं, उसकी मदद से इसको रेशा रेशा करना। लहसुन देखिए कितना सॉफ्ट हो गया। लहसुन प्याज इनको भी अच्छे से मैश कर लेंगे। अदरक के जो पीसीज हैं उसको निकाल देंगे, क्योंकि जितना हमें इसका सख्त चाहिए था वो बॉयल के दौरान निकल चुका है। अब यहाँ पर ये देखें कितनी इजी तरीके से ये जो चिकन है रेशा रेशा हो रहा है। तो कोशिश कीजिएगा कि एक पीस बाज़ार से बड़ा ही ले लें, ताकि उसकी जो यखनी बन जाए अच्छी सी और उसका रेशा रेशा भी अलग-अलग हो जाए। वैसे तो छोटे पीसीस के भी बन जाएंगे, लेकिन जो बड़ा पीस है उसका जो कमाल है वो देखिए आप लोग। अब क्या करना है, साथ में यहाँ पर ये जो हड्डियाँ थी इसकी जो इस पीस में थी उसको अलहदा कर देंगे। बहुत आसानी से अलहदा हो जाएंगे और जितना भी यहाँ पर ये चिकन था उसको बोनलेस अलहदा कर लेंगे। चलें जी, इसको सेपरेट कर लेंगे। इसके बाद हमने गाढ़ा सूप तैयार करना है, क्योंकि यखनी हमारे पास पहले से मौजूद है। यखनी हमने बना ली है इसी चिकन की। इसके बाद हमने इसको सूप तैयार करना है, इसको गाढ़ा बनाना है। इसको थिक कैसे बनाना है, क्या क्या चीज़ें शामिल करनी है, आप लोग साथ साथ देखिएगा। बनाना बहुत ही आसान है, बहुत कम खर्चे में हम बाज़ार से बेहतर घर पे तैयार करेंगे। लेकिन ये मैं वेजिटेबल सूप तैयार नहीं कर रही। सादा सूप जो हमें बाज़ार से मिलता है, 2 तरह का मिलता है, एक वेजिटेबल वाला और एक सिंपल सूप। सिंपल सूप हम बनाएंगे, वेजिटेबल सूप बच्चे पसंद नहीं करते हैं। यहाँ पर 2 टेबल स्पून मैंने ऑयल लिया है और थोड़ा सा लहसुन लिया है। लहसुन को मैंने ऐसे क्रश कर लिया बारीक बारीक। तो इसको पीसना नहीं है, आप लोगों ने इस तरह हल्का हल्का सा क्रश करना है और इसको लाइट सा हमने रोस्ट करना है। रोस्ट बहुत ज़्यादा नहीं करना, इसको जलाना नहीं है, बस लाइट सा रोस्ट करना है। तो लहसुन हमने पहले भी ऐड किया था यखनी में, लेकिन अब सूप के लिए भी हम इसको दोबारा से थोड़ा सा ऐड करेंगे। इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। यहाँ पर ये देखिए इसको हल्का हल्का रोस्ट कर रही हूँ मैं, माशाल्लाह अच्छा सा कलर आ जाएगा। और ऑयल जो है आप लोगों ने बहुत कम ऐड करना है। अब जितनी भी यखनी थी वो सारी यखनी मैं इसी कढ़ाई में ऐड करूँगी। अब देखिए यखनी जो बनने के बाद है वो मेरे पास बहुत कम बची है, 1 केजी के करीब। लेकिन अभी मैं इसमें 1 केजी पानी का इस्तेमाल मज़ीद और करूँगी, क्योंकि चिकन ने भी अच्छे से और मज़ीद पकना है। तो यहाँ पर ये सारा चिकन मैं ऐड करूँगी। आप लोग देख सकते हैं चिकन अभी इतना बहुत ज़्यादा बारीक बारीक रेशा नहीं हुआ, अभी थोड़ा सा मोटा मोटा है। तो मैं पानी थोड़ा सा ज़्यादा ऐड कर दूँगी और इसको अच्छे से पकाना है। मैंने बहुत ज़्यादा अच्छे से पकाना है। अगर तो आप लोगों ने बहुत ज़्यादा बारीक रेशा सा कर लिया है तो आप लोग पानी का इस्तेमाल कम करें। एक शिमला मिर्च लिया है, इसको भी मैंने बारीक कट कर लिया है। इसका फ्लेवर
शिमला मिर्च का बहुत ही अच्छा आएगा, आप लोगों ने ज़रूर ऐड करनी है। 2 सब्ज़ मिर्चें ली हैं वो मैं ऐड कर रही हूँ, इसके अलावा बाकी की सब्ज़ मिर्चें भी और भी ऐड करनी है, लेकिन वो अभी मैंने साइड पर रख दी हैं। यहाँ पर 1 टेबल स्पून काली मिर्चें, हाफ़ टेबल स्पून इसमें मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा चाट मसाला, हाफ़ टेबल स्पून इसमें नमक ऐड किया है मैंने, 2 टेबल स्पून चिली फ्लेक्स चिली सॉस और 2 टेबल स्पून सोया सॉस, और जो सिरका है वो 3 टेबल स्पून मैंने ऐड किया है। तो सिरका आप लोगों ने ज़रूर ऐड करना है, चिली सॉस भी, सोया सॉस भी। इसके बगैर सूप हमारा अधूरा है, क्योंकि जो बाज़ार से हम लाते हैं उसमें ये तीनों चीज़ें शामिल हैं। जब वो हमें सर्व करते हैं या पैकिंग में जब हम घर के लिए पार्सल लाते हैं तो ये तीनों चीज़ लास्ट में भी ज़रूर ऐड करते हैं। यहाँ पर देखिए माशाल्लाह अच्छे से बॉयल आ गया। बॉयल आने के बाद इस पर कवर लगाकर तकरीबन मैं इसको पकने के लिए छोड़ दूँगी 10 मिनट के लिए, मीडियम टू हाई फ्लेम पर। स्लो फ्लेम नहीं रखनी, इसको अच्छे से पकने देना है ताकि जो चिकन है मज़ीद और रेशेदार हो जाए। अब यहाँ पर कॉर्नफ्लोर लिया है मैंने, 2 टेबल स्पून में यहाँ पर कॉर्नफ्लोर लूँगी। तकरीबन यहाँ पर 8 से 10 कप मैं सूप के तैयार कर रही हूँ, तो मैं 2 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर लूँगी। तो घर में हमने बनाना है, अच्छा सा तैयार करेंगे। हाफ़ कप इसमें मैं पानी ऐड करूँगी, अच्छा सा इसका मिक्सचर तैयार कर लूँगी। अब जो मैं सब्ज़ मिर्चों की बात कर रही थी वो ये था कि सब्ज़ मिर्चें मैंने 2 से 3 अदद बारी बारी कटिंग करके सिरके में भिगो कर रख दी है साइड पर। वो लास्ट में ऐड करेंगे, कैसे ऐड करनी है साथ साथ दिखाऊंगी आप लोगों को। देखिए चिकन माशाल्लाह अच्छे से रेशा रेशा, जितना ये पकेगा उतना रेशा रेशा इसका बिखर जाएगा। देखिए माशाल्लाह बहुत प्यारा सा कलर भी आ रहा है। और देखिए तो यहाँ तक तो ये चिकन था हमारा, इसमें शिमला मिर्च थी, काली मिर्चें थी और यहाँ पर थी सब्ज़ मिर्चें। अब हमने इसको थिक कैसे करना है, इस कॉर्नफ्लोर की मदद से हम इसको थिक करेंगे, गाढ़ापन लाएंगे। यहाँ पर ये देखिए थोड़ा थोड़ा ऐड करते रहेंगे और स्पून की मदद से इसको हिलाते रहेंगे ताकि एक ही वक्त में ये जमे नहीं। और इसको अच्छे से कटोरी, जिस कटोरी में हमने ऐड किया उसमें भी अच्छे से हिला लेंगे क्योंकि ये पेंदे में बैठ जाता है। यहाँ पर देखिए माशाल्लाह अच्छे से इसको चम्मच की मदद से मैं मिक्स करती रहूँगी और इसकी थिकनेस देखिए गाढ़ापन आ गया है। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर 2 अंडे लिए हैं मैंने, तो दोनों अंडों को अच्छे तरीके से मैंने फेंट लूँगी। फेंटने के बाद क्या करूँगी, इसको हल्का हल्का इसी पकते हुए सूप में डालती रहूँगी और स्पून की मदद से इसको हिलाती रहूँगी ताकि इसके भी रेशे रेशे से बिखर जाएं इस यखनी सूप में। तो गाढ़ा सूप हम तैयार करेंगे बिल्कुल बाज़ार जैसा, बाज़ार से भी अच्छा तैयार होगा। घर में खालिस चीज़ों से हम तैयार कर रहे हैं, बाज़ार की चीज़ों की कोई गारंटी नहीं होती है। देखिए माशाल्लाह इस तरह ऐड करना है इसमें और चम्मच की मदद से साथ साथ हिला देना है। इस वक्त मैंने फ्लेम थोड़ा सा स्लो कर लिया है। चम्मच की मदद से इसको जल्दी सी स्पीडली हिलाना ताकि ये आपस में जुड़े नहीं, बिखर जाए, इसका रेशा रेशा हो जाए। अगर ये आपस में जुड़ भी जाए तो कोई मसला नहीं है। आपने क्या करना है, इसको चम्मच में उठाना है और उसको कांटे की मदद से ऐसे रेशा रेशा कर देना है। ये ईज़िली छोटे छोटे पीसीज में कन्वर्ट हो जाएगा। कवर लगाएंगे, इसको 5 मिनट तक पकने देंगे और 5 मिनट के बाद देखिए माशाल्लाह कंडीशन इसकी और खुशबू चारों तरफ फैल रही है, बहुत प्यारी खुशबू आ रही है। गाढ़ापन देखिए आप इसको, मज़ीद अभी हमने 5 मिनट और पकाना है इसको ऐसे ही कढ़ाई में खुला। तो सूप हमारा 10 मिनट में भी तैयार हो सकता है, 15 मिनट में भी तैयार हो सकता है, लेकिन इसको मज़ीद अच्छा बनने के लिए मैं इसको तकरीबन आधे घंटे में तैयार करूँ। आधे घंटे से भी ज़्यादा लग गया मुझे, 1 घंटा, लेकिन सूप हमारा कमाल का तैयार हो गया है। ये देखिए माशाल्लाह आप इसकी थिकनेस चेक करें किस तरह गाढ़ा, और एक एक स्पून में बोटियाँ अंडे बहुत आएंगे, बहुत मज़े का ये तैयार है। देखिए आप इसकी थिकनेस, आवाज़ चेक करें, देखिए माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त ये तैयार हुआ है। अब इसको सर्व करेंगे। सर्व के दौरान हमें क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत है, इसमें खट्टापन कैसे लाएंगे देखिएगा आप लोग। एक ऐसे बाउल लेंगे और उसमें ये सारा मैं ऐसे ऐड करूँगी। एक बाउल, एक प्याली, 1 कप जो हम बाज़ार से लेते हैं, इसको गर्मा गर्म पीते हैं। ये देखिए माशाल्लाह। अब क्या करूँगी, यहाँ पर मैंने अभी आपको बताया था कि मैंने 2 से 3 सब्ज़ मिर्चें बारीक बारीक कटिंग करके सिरके में भिगो कर रखी हैं। अब जितनी सब्ज़ मिर्चों की हमें ज़रूरत होगी वो इसमें ऐड करेंगे। ऐसे ये सब्ज़ मिर्चें बहुत खट्टी हो गई हैं और इसमें खट्टापन ज़्यादा है, तुर्श हो गई हैं। अब क्या करेंगे, इस सर्व के दौरान जितना हमें इसमें सिरका चाहिए, सोया सॉस चाहिए, चिली सॉस चाहिए, वो ऊपर गार्निश के लिए इसके साथ ऐड करेंगे और साथ ही में थोड़ा सा चाट मसाला। यहाँ पर ये देखिए इसकी फ़ाइनल लुक है और अब इसको मिक्स करेंगे और मज़े से इसको खाएंगे। बहुत ही देखिए गाढ़ा और थिक और स्पाइसी तैयार हुआ है यहाँ पर।
मिर्चों का इस्तेमाल आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। वो लोग जिन्होंने स्पाइसी खाना है तो सब्ज़ मिर्चें, काली मिर्चें थोड़ी ज़्यादा ऐड करें, और जिन्होंने कम खाना है तीखा और मिर्चें, वो कम इस्तेमाल करें। यहाँ पर देखिए माशाल्लाह कितनी फ़ाइनल लुक आई है, ज़बरदस्त। यहाँ पर ये हमारा सूप तैयार हुआ है। तो आज की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप लोग लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने प्यारे प्यारे दोस्तों में। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ताला आपके और हमारे खानों में इसी तरह बरकत डाले रखें। इसी तरह की मज़ीद वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल का विज़िट ज़रूर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।